बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। झलमक्सी 20 साल हो गए हैं, ये 20वीं रेस है और इस दफ़ा ट्रैक काफ़ी चेंज है। समझें 60% जो ट्रैक है वो चेंज है। उसकी वजह ये थी कि मूला रिवर क्रॉसिंग जो है उसमें पानी बहुत ज़्यादा है, तो उसको हम क्रॉस नहीं कर सके, तो उसकी अप्रोच जो हमने कहीं और से बनाई और अल्हम्दुलिल्लाह एंट्रीज़ भी काफ़ी हुई हैं। इस दफ़ा 70 एंट्रीज़ हैं और ज़बरदस्त है माशाल्लाह। सारा ही चैलेंज है जी, बड़ा मुश्किल ट्रैक है हमारे लिए तो, क्योंकि हम लोकल हैं, घर है हमारा, सारा दिन हम इधर घूमते हैं। तो बाहर के ड्राइवर के लिए थोड़ा मसला है, क्योंकि टेरेन जो है हर 15-20 मिनट बाद चेंज होता है।